तो चलो भाई, आज बनाते हैं प्याज टमाटर की सब्जी। पीजी में रहकर सबसे आसान तरीका सब्जी बनाने का। प्याज लिए हैं, टमाटर, हरी मिर्च और थोड़ी सी लहसुन की कलियां। फिर बस हमने इसको झटपट फटाफट कट किया है। प्याज को हमने यहाँ कट कर लिया। उसी तरीके से टमाटर मैंने थोड़े लंबे लंबे कट करे थे, जैसा मुझसे हो सकता था। और यहाँ आ गई हरी मिर्च और लहसुन। बस अब ऑयल गर्म होने के बाद जीरा, हरी मिर्च और लहसुन डाल दिए। फिर प्याज डालकर अच्छे से उसको मिक्स किया। और फिर जैसे जैसे प्याज गलते जाएंगे उसके बाद हम बस इसमें टमाटर और कुछ बेसिक स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर आ गए।